अगरबत्ती रखते हैं भाई साहब? हमारे यहाँ अच्छा में कच्चा, पैकेट में लच्छा, सब कुछ मिलता है भाई साहब। आपको कितना पीस अगरबत्ती चाहिए? कुत्ता के रूम में जलाना है, कितना पीस सही रहेगा? काला कुत्ता है या उजला कुत्ता है? न काला है न उजला है, व्हाइट डॉग है, एकदम व्हाइट। तो आपको 2 पीस लेने होंगे वाइफ के लिए, मेरा मतलब वाइफ के लिए। ये लीजिए। इसके कितने पैसे हुए अगरबत्ती के? 1 मिनट दीजिए भाई साहब, हम आपको जोड़ के बताते हैं। गह की भोसड़िया अगरबत्ती 2 पीस 39.425 प्रति पीस 58 रुपया 85 पैसा। भाई साहब आपका जाकर हो गया 58 रुपया 85 पैसा 2 अगरबत्ती का। कुछ डिस्काउंट दीजिए भाई साहब, आपके पड़ोस वाले भैया और मेरे पड़ोस वाले भैया एक ही कॉलेज में पढ़े। अब ऐसी बात है तो डिस्काउंट तो करना पड़ेगा भाई साहब, अब जरा सा वक्त दीजिए। पड़ोस के भाई के पहचान का होने के चलते डिस्काउंट देना पड़ रहा है साहब। डिस्काउंट 58 रुपया 35 पैसा। आपका टोटल हो जाता है 1/2 रुपया, यानी कि 50 पैसा हुआ। दीजिए। 50 पैसा तो खुला नहीं है, 1 रुपया लीजिए और एक टॉफ़ी दे दीजिएगा। फिलहाल टॉफ़ी तो नहीं है भाई साहब, आप अपना अकाउंट नंबर दे दीजिए, हम आपको ऑनलाइन भेज देंगे। बहुत बहुत शुक्रिया भाई साहब, अगली बार आएंगे तो एक अच्छा कच्छा दे देंगे। जरूर आइएगा भाई साहब, स्वागत है आपका हमारे नोचवा किराना स्टोर में। गाइज आप लोग का बहुत प्यार मिल रहा है हम लोग को, बस ऐसे ही अपना प्यार बनाए रखिएगा। और हाँ दोस्तों, जो लोग वीडियो को लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं उनसे गुजारिश है कि वो वीडियो को लाइक और शेयर करें ताकि और लोगों तक ये वीडियो पहुंच सके। धन्यवाद।